तो पौड़ी रामलीला मंचन 2023 में ये कुत्ते की भूमिका निभा रहे हैं और ये माली के साथ कुत्ते बने हैं रावण के दरबार में। और यहाँ पे गौरव गैरोल भी है। गौरव जी कैसा लग रहा है आपको इस बार रामलीला मंचन 2023? नमस्कार। और ये पौड़ी रामलीला मंचन 2023 में 123वां मंचन होने जा रहा है और आप देख सकते हैं कि ये सुनील ने मेकअप किया है। ये कुत्ते की भूमिका निभाने वाला है। कुत्ते की भूमिका बोले तो रावण दरबार में ये कुत्ते की भूमिका निभा रहा है माली के साथ और ये रावण दरबार की रखवाली करता है। और मैं इनसे कहना चाहूँगा कि आप जरा भौं करके कुछ डायलॉग बताएंगे हमारे दर्शकों को। ये देखिए